हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ब्लॉग। दिस इज विक्रम, यू आर वाचिंग विजी लाइफ। तो आज का सीन कुछ ऐसा है, एक और बार मैं विजिट करने आया हूँ गांधीनगर रेलवे स्टेशन। ये कोई नॉर्मल रेलवे स्टेशन नहीं, ये इंडिया का फर्स्ट ऐसा स्मार्ट रेलवे स्टेशन बनने वाला है जिसमें प्लेटफॉर्म पर ही 5 स्टार होटल बनने वाला है। और जो मेरे पीछे देख रहे होंगे ये 5 स्टार होटल है जिसका नाम लीला रखा गया, द लीला होटल, जो 10 मंजिला बनने वाला और इसमें 300 जितना आलीशान रूम भी बनने वाला है। इसमें बहुत सारी स्मार्ट फैसिलिटी भी साथ साथ में होने वाली है। तो चलिए एक्सप्लोर करते। इससे पहले मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो मैंने आई थिंक 6 मंथ बिफोर मैंने इसका विजिट किया था। उससे लेकर अभी तक बहुत सारा डेवलपमेंट हो चुका है। तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं। उस वीडियो को आपको लाइक करना है, शेयर करना, चैनल पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए मिलते हैं वीडियो के बाद। ये है गांधीनगर रेलवे स्टेशन। आप देख रहे हो कि ये पटरी है, ये प्लेटफॉर्म है। प्लेटफॉर्म के ऊपर ही बनाया गया ये होटल, जो 5 स्टार होटल बनने वाला है। और इस होटल के जस्ट बाजू में ही एक ब्रिज बनाया गया है, जो ब्रिज डायरेक्ट होटल में ही कनेक्ट होता है कि आप डायरेक्ट होटल में ही जा सकते हैं और वहाँ से बाहर भी निकल जाएंगे। और इसका वर्क अभी रीडेवलपमेंट में चल ही रहा है। आई थिंक बहुत जल्दी कंप्लीट होने वाला है। तो ये है गांधीनगर रेलवे स्टेशन, जो इंडिया का फर्स्ट स्मार्ट और इंटरनेशनल रेलवे स्टेशन बनने वाला है, जो फुल एयर कंडीशन बनने वाला है। और देख रहे होंगे यहाँ 5 स्टार होटल जब बनेगा तो बहुत अच्छा लगने वाला है। और अभी वर्क प्रोग्रेस में चल रहा है। आई थिंक 31 मार्च इसका डेडलाइन रखा गया, लेकिन ये आगे भी हो सकता है क्योंकि अभी वर्क इनकम्प्लीट है, जो बहुत जल्दी ही कंप्लीट होने वाला है। तो आई होप आपने वीडियो एंजॉय किया होगा, आपको लेटेस्ट अपडेट मिली होगी। तो इस वीडियो को शेयर भी करना है, और आप चैनल पर पहली बार आते हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा और सारे ब्लॉग भी चेक कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ट्रैवल करते रहिए, एक्सपीरियंस करते रहिए।